Hello students. So as we have completed our second form of organization, that was partnership, today we are going to start the third form, that is joint Hindu family business. Now from the name itself you can make out that this business is run by a particular family. Means it is not of a single person, that was sole proprietorship. It is not about many members coming together and doing a business, that was partnership. But here the business is run by a particular family. It is their family business. So such type of business which is run by a particular family members and they only are the owners of that business, it is known as joint Hindu family business. अब इस type के जो business organization है इसके बारे में दो तीन चीजें हैं जो आपको खासकर याद रखनी है. First is इस पूरी जो business होता है, members तो इसके बहुत सारे होते हैं, but the whole soul of this business means the main person in the business is the karta, जिसको हम कहते हैं the head of the family. जो भी family का head होता है he is the karta of the business. उसको हम एक word देते हैं karta. तो he is the head of the family, he is the karta in the business and he is the one who takes all the decisions regarding the business. Business में क्या decisions लेने हैं, कहाँ से loan लेना है, whatever decisions and whatever anything, any contract has to be signed, if anything important is to be done, it will be done by the karta alone and all the other members had to be in his guidance. मतलब वही business को चलाता है, बाकी members सिर्फ उसके guidance में रहते हैं and that is why karta की liability भी यहाँ पे unlimited होती है, बाकी members की limited होती है. Now I suppose that you have understood the meaning of liability very clearly. Because आपको हर type of business organization में ये पता करना या ये पता होना बहुत जरूरी है that what is the meaning of liability और किस businessman की कितनी liability होती है. Like we have studied in sole proprietorship. In sole proprietorship the sole owner has unlimited liability. मतलब जितना पैसा उसने business में लगाया है उससे ज्यादा का भी loss होता है तो he is the only one person who has to pay all the loss. उसने पैसा कम लगाया है तो भी उसको सारा loss खुद ही भुगतना पड़ेगा. इन पार्टनरशिप ऑल्सो वी हैव सीन दैट जितना भी लॉस होता है वो सारी लाइबिलिटी सभी पार्टनर्स में इक्वली या जो भी रेशियो होता है उनका उसमें डिवाइड हो जाती है. तो वहां पे भी अनलिमिटेड लाइबिलिटी होती है. सिर्फ उस केस में लाइबिलिटी लिमिटेड होगी जहां पर वो एक लिमिटेड पार्टनरशिप है. हमने टाइप्स ऑफ पार्टनरशिप पढ़ी थी, उसमें एक पार्टनरशिप थी जनरल पार्टनरशिप एंड लिमिटेड पार्टनरशिप. जनरल पार्टनरशिप जिसमें हर एक की लाइबिलिटी कैसी होती है, अनलिमिटेड होती है. लेकिन लिमिटेड पार्टनरशिप इज दैट टाइप ऑफ पार्टनरशिप इन विच द लाइबिलिटी ऑफ द पार्टनर इज लिमिटेड. लेकिन यहाँ पर जब हम जॉइंट हिंदू फैमिली बिजनेस की बात करते हैं यहाँ पे स्लाइटली डिफर है. यहाँ पे जो करता है, जो सारे डिसीजंस ले रहा है, बिकॉज ही इज द वन हु इज टेकिंग ऑल द डिसीजंस, इसीलिए फायदा हो रहा है या बिजनेस में नुकसान हो रहा है, ही इज द वन हु इज लायबल. वही है जो सब डिसीजन ले रहा है. तो बिजनेस में अगर लॉस होता है तो ये उसकी लाइबिलिटी है, दैट इज वाई हिज लाइबिलिटी इज अनलिमिटेड. लेकिन जो बाकी मेंबर्स हैं वो उसको सिर्फ फॉलो कर रहे हैं, वो उसकी गाइडेंस में हैं, तो उन सब की लाइबिलिटी कैसी रहेगी, लिमिटेड रहेगी. तो ये दो तीन चीजें हैं जो आपको यहाँ याद रखनी है. तो फर्स्ट बिफोर स्टार्टिंग द फीचर्स एंड डीमेरिट्स मेरिट्स ऑफ दिस टाइप ऑफ बिजनेस वी विल सी जहां पे जो थोड़े टर्म्स हैं इंपॉर्टेंट वो हम आज देखेंगे. फर्स्ट टर्म है कॉपर सिनरी. अब आप देखिए अपनी बुक में कॉपर सिनरी का डेफिनेशन पढ़ती हूँ, देन आई टेल यू व्हाट इज द मीनिंग ऑफ दिस पर्टिकुलर टर्म. Copper synonymy means a common ownership in the ancestral property. Copper synonymy is created by law and not by any contract. According to it, an individual gets a right in the ancestral property immediately after birth. This is a very important point. That person is known as copper synonymy. This individual can also ask for a division of the ancestral property. अभी कॉपर सिनरी का इस टर्म का जो मतलब है वो ये है कि एज सून एज अ चाइल्ड इज बॉर्न इन द फैमिली, जैसे ही एक बच्चा फैमिली में पैदा होता है वो उस प्रॉपर्टी में, एंसेस्टर प्रॉपर्टी क्या होती है, हमारे एंसेस्टर्स की प्रॉपर्टी. व्हाट डू यू मीन बाय एंसेस्टर्स? एंसेस्टर्स का मतलब होता है हमारे फॉरफादर्स. मतलब जैसे आप अगर जॉइंट फैमिली में रहते हो या अगर सिंगल फैमिली में भी रहते हो तो आपके दादाजी हैं, दादाजी के फादर, उनके फादर, तो जो आपके पूर्वज जिसको हम बोलते हैं हिंदी में वो हमारे फोर फादर्स होते हैं, एंसेस्टर्स होते हैं. उनकी जो प्रॉपर्टी थी, उनकी जो भी प्रॉपर्टी थी, एसेट्स थे, उनका घर, उनका जो जमीन थी, एनीथिंग,
उनकी इवन ज्वेलरी एवरीथिंग कम्स इनटू द प्रॉपर्टी. उनकी जो प्रॉपर्टी होती है उस पे उनके बच्चों का हक होता है, लॉ लॉफुल है ये. तो यहाँ पे सब, और जो हम कॉपर सिंडरी की बात करते हैं, इसका मतलब ये है कि जब भी कोई बच्चा पैदा होता है फैमिली में, ही गेट्स दिस राइट, उसको ओनरशिप अपने आप मिल जाती है एंस्ट्रल प्रॉपर्टी में. मतलब उसको कोई कॉन्ट्रैक्ट साइन नहीं करना पड़ता, ना ही उसको अपने हिस्से के लिए लड़ना पड़ता है. जैसे ही बच्चा पैदा होता है एक फैमिली में, वो उस एंस्ट्रल प्रॉपर्टी का हिस्सेदार अपने आप बन जाता है बाय बर्थ. इट इज नॉट बाय लॉ, इट इज बाय बर्थ. इज दैट क्लियर? दिस इज द मीनिंग ऑफ कॉपरसिनरी, और उस बच्चे को हम कहते हैं कॉपरसिनरी. नेक्स्ट जो टर्म है कॉमन प्रॉपर्टी. कॉमन प्रॉपर्टी का मतलब तो आपको समझ में आ गया होगा कि जो एंस्ट्रल प्रॉपर्टी होती है वो सबकी कॉमन होती है, जितने भी मेंबर्स हैं उस जॉइंट हिंदू फैमिली में. अकॉर्डिंग टू लॉ, जॉइंट हिंदू जॉइंट फैमिली गेट्स रिकॉग्नाइज एज अनडिवाइडेड हिंदू फैमिली ओनली व्हेन द फैमिली पोसेसेस अ प्रॉपर्टी दैट इज यूज्ड फॉर द वेलफेयर ऑफ ऑल द मेंबर्स ऑफ द फैमिली. द कॉमन प्रॉपर्टीज इंक्लूड द फॉलोइंग: एंस्ट्रल प्रॉपर्टी, प्रॉपर्टी क्रिएटेड विद द हेल्प ऑफ द एंस्ट्रल प्रॉपर्टी. प्रॉपर्टी क्रिएटेड विद द हेल्प ऑफ द एंस्ट्रल प्रॉपर्टी मतलब कि एंस्ट्रल प्रॉपर्टी को अगर बेच के उस पैसे से आपने कोई और प्रॉपर्टी खरीद ली है तो वो भी एंस्ट्रल प्रॉपर्टी में ही काउंट होगी. पर्सनल प्रॉपर्टी ट्रीटेड एज द प्रॉपर्टी ऑफ द फैमिली. अगर किसी की कोई पर्सनल, अब हमें पर्सनल प्रॉपर्टी का क्या मतलब है? नाउ फॉर एग्जाम्पल, सपोज हम एक क्रिएट करते हैं फैमिली, की एक फैमिली है, उसमें एक दादाजी है, उसके तीन बेटे हैं सपोज एबीसी. अब एबीसी तीनों का ही एंस्ट्रल प्रॉपर्टी में राइट है, तीनों ही बिजनेस में फैमिली मेंबर्स हैं, तो बिजनेस में भी उनका राइट है. बट यहां करता कौन होगा? द हेड ऑफ द फैमिली. एंड हेड ऑफ द फैमिली इज दादाजी. जब दादाजी की डेथ हो जाएगी तो ऑब्वियसली ताऊजी जो है, मतलब जो द ए है, वो बन जाएगा करता. बट जब तक दादाजी हैं तब तक दादाजी ही क्या रहेंगे? उस प्रॉपर्टी के, उस बिजनेस के करता रहेंगे. नाउ ही इज द करता, ही इज रनिंग द बिजनेस. ऑल द हिज सन्स एबीसी, दे आर ऑल्सो लुकिंग टेकिंग केयर ऑफ द बिजनेस. लेकिन ये हो सकता है कि उनमें से, फॉर एग्जाम्पल, जो सी है, सी को बिजनेस में कोई इंटरेस्ट नहीं है, उसने वो डॉक्टर बन गया या वो इंजीनियर बन गया या उसने कोई और प्रोफेशन ले लिया, ही इज नॉट इन टू द बिजनेस. अब यहाँ पे जो बिजनेस चल रहा है, जो फादर बिजनेस चला रहे हैं, बी ए और बी भी उस बिजनेस में ही चला कर रहे हैं, पार्टिसिपेट कर रहे हैं. सी है वो बिजनेस में पार्टिसिपेट नहीं कर रहा, लेकिन ही इज मेंबर ऑफ द फैमिली बाय बर्थ. ही गेट्स दिस राइट इन द एंस्ट्रल प्रॉपर्टी. अब सी का राइट तो है बिजनेस पे, प्रॉपर्टी पे, लेकिन वो उसको लुकआफ्टर नहीं कर रहा है. अब उसकी अलग कमाई हो रही है बिकॉज ही इज इनटू सम अदर बिजनेस और सम अदर प्रोफेशन. अब जो भी पैसा वो कमा रहा है उससे अगर उसने अपनी कोई पर्सनल कार खरीद ली या पर्सनल उसने अपना कोई घर खरीद लिया, एनीथिंग इफ ही बॉट ऑफ हिज ओन, जो भी कमाई उसकी बाहर से हुई है, तो दैट प्रॉपर्टी इज हिज पर्सनल प्रॉपर्टी. अब उसके पास दो चॉइस हैं, या तो उस प्रॉपर्टी को वो अपने नाम से पर्सनली रखे तो उसका बाकियों का में उसका कोई हिस्सा नहीं है. लेकिन अगर वो उस प्रॉपर्टी को, अब जो लास्ट पॉइंट है पढ़िए दोबारा से, पर्सनल प्रॉपर्टी ट्रीटेड एज द प्रॉपर्टी ऑफ द फैमिली. अगर उसकी जो प्रॉपर्टी है, जो फॉर सपोज उसने कार खरीदी थी, अब वो कार को पूरी फैमिली यूज कर रही है, पूरी फैमिली उसको फैमिली प्रॉपर्टी की तरह यूज कर रही है, तो उसको भी हम किस में काउंट कर लेंगे? एंस्ट्रल प्रॉपर्टी में. और वो हो जाएगी कॉमन प्रॉपर्टी, मतलब सब उसको यूज भी कर रहे हैं और सबका उस पर हक भी होगा. जब भी उनके बीच में पार्टीशन होगा, एवरीथिंग विल बी वैल्यूड. जैसे जो भी एंस्ट्रल प्रॉपर्टी होती है सबका उसमें पूरा हक होता है. जब फॉर एग्जाम्पल अगर डिविजन होने लगा और वो लोग अलग होने लगे, सेपरेट होने लगे, उस टाइम पे उस प्रॉपर्टी की फाइनेंशियल वैल्यू देखी जाती है और फिर वो पैसा सब में बट जाता है. अब यहाँ पे एक चीज और इम्पोर्टेंट है कि इसमें कोई बड़ा या छोटा नहीं होता. हम ये नहीं देखते कि दादाजी बड़े हैं तो उनको हम बड़ा हिस्सा दे दें, या अगर दादाजी की डेथ के बाद, सपोज दादाजी की डेथ के बाद बाकी तीन भाई इकट्ठा नहीं रहना चाहते, दे वॉन्ट देयर बिजनेस टू बी सेपरेटेड, तो वो ए और बी, ए बी सी वो तीनों अलग होना चाहते हैं, तो वहां पर वो ये नहीं देखते कि ए जो है वो बड़ा भाई है तो उसको बड़ा शेयर मिल जाए, बी और सी को कम दे, या उनके जो बच्चे हैं, बच्चे छोटे हैं तो उनको अलग शेयर दें. जितने बच्चे होंगे, जितने भी मेल मेंबर, यहाँ पे मेल मेंबर्स को ज्यादा काउंट किया जाता है, लेकिन आजकल जो नया लॉ आया है उसमें फीमेल मेंबर्स को भी राइट दिया गया है, बट पहले जो होता था वो मेल मेंबर्स का होता था. तो जैसे ही कोई बर्थ लिया वो भी हिस्सेदार हो गया. तो जब
प्रॉपर्टी का डिविजन होगा तो वहां पे ये नहीं देखा जाएगा कि कोई बच्चा या बड़ा है या उम्र किसकी ज्यादा किसकी कम, वहां पे शेयर इक्वल होगा। जितना शेयर ए को मिलेगा द एल्डेस्ट मेंबर को मिलेगा उतना ही तो यंगेस्ट मेंबर है चाहे वो 2 साल की जगह बच्चा ही क्यों ना हो, देयर शेयर विल बी सेम। ठीक है, सो दीज टू टर्म्स आर क्लियर, पॉपेसनरी एंड कॉमन प्रॉपर्टी। अब जो तीसरी चीज हम पढ़ेंगे मिताक्षरा, अब ये क्या है, स्कूल ऑफ हिंदू लॉ। एक चीज और यहाँ पे इंपॉर्टेंट है याद रखनी कि जो ज्वाइंट हिंदू फैमिली बिजनेस है वो हिंदू लॉ के अंडर होता है। ये एक अकेला ऐसा बिजनेस ऑर्गेनाइजेशन का फॉर्म है जो हिंदू लॉ डिक्टेट करता है, मतलब ये इट इज रन एंड रेगुलेटेड बाय हिंदू लॉ यहाँ पे। और ये इंडिया में, वर्ल्ड में सिर्फ इंडिया में ही ये दिस टाइप ऑफ ऑर्गेनाइजेशन इज फॉर्म ओनली इन इंडिया बिकॉज इट इज ओनली रन अंडर हिंदू लॉ। ठीक है, तो अब स्कूल्स ऑफ हिंदू लॉ का मतलब होता है हिंदू लॉ में दो तरह के स्कूल है या दो तरह के आप सब सोच सकते हैं फिलोसफीज हैं, उसमें दो है मिताक्षरा एंड दयाभाग। अभी दोनों क्या है, जस्ट गो थ्रू इट। पहला है मिताक्षरा, दिस कम्युनिटी इज पॉपुलर इन द कंट्री एक्सेप्ट असम बंगाल एंड सम पार्ट्स ऑफ ओडिशा, मतलब आप सोच सकते हैं जो हमारा ईस्टर्न पार्ट है जो ईस्टर्न इंडिया है जिसमें असम बंगाल एंड सम पार्ट्स ऑफ ओडिशा, वहां पे ओडिशा इज नॉट इन ईस्ट, थोड़ा सा नीचे आ जाता है, लेकिन यहाँ पे ये वाला नहीं माना जाता, ये जो स्कूल है ये नहीं माना जाता। इन दिस कम्युनिटी द मोमेंट अ सन इज बॉर्न ही गेट्स ऑल द इक्वल राइट्स अलोंग विद हिज फादर इन द एस्टेट प्रॉपर्टी, जो मैं आपको भी बता रही थी वही चीज है। व्हेन ही बिकम्स अ एडल्ट ही कैन आस्क फॉर अ डिविजन ऑफ द फैमिली प्रॉपर्टी, जब तक वो बच्चा है तब तक वो उसका हक तो है, ही इज द ओनर बाय बर्थ ही वो ओनर बन गया है, लेकिन जब तक वो अडल्ट नहीं हो जाता, अडल्ट वो कब होगा, आफ्टर 18 इयर्स, 18 इयर्स से पहले वो माइनर है, जैसे ही वो मेजोरिटी अटेन कर लेता है अडल्ट बन जाता है वो अपना डिवीजन ले सकता है। व्हेन ही बिकम्स एन अडल्ट ही कैन आस्क फॉर डिवीजन ऑफ द फैमिली प्रॉपर्टी, अंडर दिस द इंटरेस्ट ऑफ द मेंबर्स आर ऑलवेज अनसर्टेन बिकॉज अ चेंज इज इनेविटेबल विद एवरी बर्थ और डेथ इन द फैमिली। अब इस लाइन का क्या मतलब है, अंडर दिस द इंटरेस्ट ऑफ द मेंबर, इंटरेस्ट ऑफ द मेंबर्स मतलब मेंबर्स को कितना मिलेगा, कितना शेयर मिलेगा, और इज ऑलवेज अनसर्टेन बिकॉज अ चेंज इज इनेविटेबल विद एवरी बर्थ बर्थ और डेथ इन द फैमिली। इसका मतलब ये है कि अगर आप एक ऐसे फैमिली को बिलोंग करते हो जिसमें बहुत सारे मेंबर्स हैं, दादाजी हैं, पापा हैं, ताऊ जी हैं, चाचा जी हैं, ताऊ जी के बच्चे हैं आपके कजिन्स मतलब जो हैं, चाचा जी के बच्चे हैं, आप हो, आपका भी ब्रदर है, देयर आर मेनी मेल मेंबर, हमें अभी मेल मेंबर्स की बात कर रहे हैं। ठीक है, अब आपका कितना हिस्सा है वो यहाँ चेंज होता रहता है, इट इज नॉट द सेम एवरी टाइम। सपोज करिए अभी आप जो आपके चाचा जी हैं ही इज अनमैरिड, आप पैदा हुए आपका शेयर हो गया, जब आप पैदा हुए तब आपके फैमिली में दादाजी थे, ताऊजी थे, ताऊजी का सपोज हम करते हैं एक बेटा था, आपके पापा, आप पैदा हुए, कितने मेंबर्स हो गए, फाइव मेंबर्स हो गए। तो अब जो फैमिली प्रॉपर्टी थी उसका 5 हिस्से होते, आपका हिस्सा कितना होता, 1/5, बिकॉज देयर आर 5 मेंबर्स तो आपका प्रॉपर्टी में हिस्सा होता 1/5, राइट, ओके। अब आपका एक ब्रदर पैदा हो गया तो आपका क्या हो गया, 1/6 हो गया आपका शेयर, बिकॉज 6 मेंबर हो गए, करेक्ट। अब आपके चाचा जी की शादी हुई, आपके चाचा जी की शादी हुई तो आपके अभी कितने थे, 5 थे ना, दादाजी, ताऊ जी, आप, नो 6 तो पहले ही थे, हमने चाचा जी को तो हम भूल गए, पहले चाचा जी भी थे ना, दादाजी, ताऊ जी का एक बेटा, आप, आपके पापा, और पहले 6 थे, 1/6 था, आपके ब्रदर हुआ तो 1/7 हो गया। ठीक है, क्योंकि प्रॉपर्टी 7 भागों में बटेगी, आपको उसमें से 1 मिलेगा। अब आपके चाचा जी की शादी हो गई तो चाचा जी को भी एक बेटा हो गया तो आपका हिस्सा क्या हो गया, 1/8। तो नाउ यू कैन सी एवरी बर्थ, जैसे नया बच्चा पैदा होता है, एक नया बच्चा पैदा होता है तो आपका हिस्सा क्या होता जाता है, कम होता जाता है। अब अचानक क्या हुआ, आपके दादाजी की डेथ हो गई, अब दादाजी की डेथ हो गई तो क्या हो गया, आपका हिस्सा 1/7 हो गया अगेन, क्योंकि दादाजी का एक डेथ हो गई तो एक कम हो गया तो आपका हिस्सा 1/7 हो गया। तो हर बर्थ के साथ हिस्सा कम होता जाता है, हर डेथ के साथ वापस चेंज जाता है। तो दिस इज कि आपका हिस्सा जो है वो परमानेंट नहीं रहता, या वो एक तक हमेशा एक जैसा नहीं होता,
इट ऑलवेज चेंजेस विद द एवरी बर्थ एंड एवरी डेथ इन द फैमिली। तो लास्ट लाइन का मतलब समझ में आ गया सबको, गुड। अब जो नेक्स्ट स्कूल है दैट इज दयाभाग। अब जो हमने नाम पढ़े थे इसमें जहां पे मिताक्षरा फॉलो नहीं होता, असम, बंगाल एंड सम पार्ट्स ऑफ उड़ीसा, वहां पर अब ये नहीं होता तो कुछ और होता होगा, तो कुछ और क्या होता होगा, दयाभाग। तो जो दयाभाग स्कूल है वो वहां पर जहां पे मिताक्षरा नहीं फॉलो होता, तो मिताक्षरा का मतलब समझ में आ गया ना, मिताक्षरा मीन्स जैसे ही कोई बच्चा पैदा होता है फैमिली में उसको राइट मिल जाता है, ओनरशिप मिल जाती है। दयाभाग क्या है, दिस कम्युनिटी prevails only in Assam, Bengal and some parts of Orissa. Under it, a son does not get any right in the property with his birth. यहाँ पे क्या होता है, सिर्फ birth लेने से आप अपने ancestral property में हिस्सेदार नहीं बनते। Ancestral property remains under the absolute ownership of the father throughout his lifetime. A son gets a right in the property only after the death of the father. मतलब आप अगर उस फैमिली में पैदा भी हो गए हो, जब तक आपके फादर जिंदा रहेंगे पूरी की पूरी प्रॉपर्टी उन आपके फादर की ही रहेगी। अगर आपके फादर चाहें तो वो किसी और के भी नाम उस प्रॉपर्टी कर सकते हैं, जरूरी नहीं है कि वो आपको ही मिलेगी। और जब तक उनकी डेथ नहीं होती, जब उनकी डेथ हो जाती है तब वो प्रॉपर्टी आपके नाम होगी। अंटिल अनलेस देन यू आर नॉट अ मेंबर और ओनर ऑफ द एंसेस्टर प्रॉपर्टी। तो यहाँ पे तो ये थोड़ा डिफरेंस है कि मिताक्षरा में तो बर्थ लेते ही हो जाता है, आप प्रॉपर्टी के हिस्सेदार बन जाते हो, बट दयाभाग में ऐसा नहीं होता। मोस्टली यही आप देख रहे हो, सिर्फ असम, बंगाल और सम पार्ट्स ऑफ उड़ीसा, सिर्फ तीन जगह पे आउट ऑफ सच अ बिग कंट्री वी हैव, उसमें सिर्फ तीन जगह पे ये फॉलो होता है दयाभाग। अदरवाइज इन द होल ऑफ इंडिया मिताक्षरा इज फॉलोड। सो दिस इज द मोस्ट कॉमन स्कूल ऑफ हिंदू लॉ। क्लियर, यहां तक क्लियर है? तो अभी हमने देखा जॉइंट हिंदू फैमिली बिजनेस का मीनिंग, ऐसा बिजनेस जो कि पूरी फैमिली मिलके चलाती है। उसके बाद हमने इसमें जो मेन टर्म्स थे, कॉपेसनरी का मतलब यही सेम चीज है मिताक्षरा वाली, कि जैसे ही कोई बच्चा पैदा होता है वो मेंबर बन जाता है फैमिली का। कॉमन प्रॉपर्टी, जितनी प्रॉपर्टी होती है एस्टेट प्रॉपर्टी, वो सबके लिए कॉमन होती है। मिताक्षरा एक तरह का स्कूल है हिंदू लॉ का, जिसमें बच्चा पैदा होते ही ओनर बन जाता है। और दयाभाग का मतलब यहाँ पे पैदा होने से आप ओनर नहीं बनते, आपके फादर का ही बिजनेस ओनर सिर्फ फादर रहता है, फादर की डेथ के बाद ही आप ओनर बन सकते हो। तो ये कुछ टर्म्स है जो मेन हमने से पढ़े। अब हम देखेंगे कि इसके फीचर्स क्या होते हैं। फीचर्स एक बार निकालिए, देखो फर्स्ट फीचर क्या है, ऑपरेशन अकॉर्डिंग टू द हिंदू लॉ। ऑपरेशन हिंदू लॉ के अकॉर्डिंग होता है, ये मैंने आपको अब जितने भी आप पढ़ेंगे वो मोस्टली हम लोग देख चुके हैं अभी तक, इट्स वेरी इजी, वो फटाफट हो जाएंगे। ऑपरेशन अकॉर्डिंग टू द हिंदू लॉ मतलब हिंदू लॉ के अकॉर्डिंग ही इसमें सारे ऑपरेशन या सारे जो भी डिसीजन लिए जाते हैं, जो भी लॉज होते हैं, वो सब हिंदू लॉ के हिसाब से होता है। द जॉइंट हिंदू फैमिली बिजनेस इज डायरेक्टेड अकॉर्डिंग टू द हिंदू लॉ, द राइट्स ड्यूटीज ऑफ द मेंबर्स ऑफ द फैमिली आर डिसाइडेड बाय दिस लॉ। नेक्स्ट है मैनेजमेंट बाय कर्ता, कर्ता ही सब कुछ मैनेज करता है। द जॉइंट हिंदू फैमिली बिजनेस इज नॉर्मली मैनेज बाय द सीनियर मेंबर ऑफ द फैमिली, जो कि हमारा हेड ऑफ द फैमिली होता है, वही कर्ता होता है और उस वही सारे डिसीजन लेता है। लिमिटेड लाइबिलिटी, बाकी सब मेंबर्स की लाइबिलिटी कैसी होती है, लिमिटेड, लेकिन कर्ता की होती है अनलिमिटेड। परमानेंट एग्जिस्टेंस, अब परमानेंट एग्जिस्टेंस क्या है, कि ये बिजनेस परमानेंटली चलता है। क्यों चलता है, अब देखो सोल प्रोप्राइटरशिप में क्या था, एक ही बंदा चला रहा था, ओनली वन ओनर वॉज देयर, इफ ही डाइज द बिजनेस वॉज क्लोज बिकॉज नो वन एल्स वॉज देयर टू लुक आफ्टर द बिजनेस आफ्टर हिज डेथ। बट हियर देयर इज होल फैमिली विच इज इन्वॉल्व इन द बिजनेस। इफ द कर्ता डाइज, कर्ता इज द एल्डेस्ट मेंबर ऑफ द फैमिली, इफ ही डाइज ही हैज अदर मेंबर्स आल्सो हु कैन लुक आफ्टर द बिजनेस, सो देयर इज नो पॉइंट इन क्लोजर ऑफ द बिजनेस। सो बिजनेस परमानेंटली एग्जिस्ट, जब तक कि बाकी के लोग नहीं चाहते उसको बंद करना, वो बंद नहीं होगा। नेक्स्ट इज मेंबरशिप बाय बर्थ, जो भी हमने पढ़ा कि जैसे ही कोई बच्चा पैदा होता है ही गेट्स मेंबरशिप इन द बिजनेस इन द एंसेस्ट्रल प्रॉपर्टी एज वेल। ओनली मेल मेंबर्स, ये पॉइंट पढ़ने वाला है, देखो only male members can be the copropriator in the joint hindu family business, but according to the hindu succession act 1956, a woman after the death of her husband and in the absence of a male successor can become the copropriator of the family business. agar wo kisi male member ki death ho jati hai to uski jo wife hai wo ban sakti hai। ab ye naya law hai, matlab pehle jab tha tab nahi tha, but
अब ये लॉ आ गया है कि अगर मेल मेंबर की डेथ हो जाती है तो उसकी जो वाइफ है वो, और उसको कोई सक्सेसर नहीं, सक्सेसर मतलब क्या होता है, अगर उसको कोई बेटा नहीं है फॉर एग्जाम्पल, अगर उसका बेटा है तो बेटा ऑब्वियसली ही लुक आफ्टर द मदर ऑल्सो एंड द बिजनेस ऑल्सो, लेकिन अगर बेटा नहीं है, सक्सेसर कोई नहीं है, या वो बहुत छोटा है अभी बिजनेस नहीं देख सकता है, तो इवन ही कैन शी कैन ऑल्सो बी द मेंबर ऑफ द ज्वाइंट हिंदू फैमिली बिजनेस। लास्ट पॉइंट है रजिस्ट्रेशन। रजिस्ट्रेशन मीन्स देर इज नो नीड ऑफ एनी रजिस्ट्रेशन ऑफ द हिंदू फैमिली बिजनेस, देर इज नो नीड टू कंप्लीट एनी लीगल फॉर्मेलिटी फॉर इट्स एस्टैब्लिशमेंट। मतलब अगर हम ये बिजनेस शुरू करना चाहते हैं तो हमें इसके लिए कोई भी कहीं से परमिशन लेने की जरूरत नहीं है। क्लियर है सबको? अब इसके मेरिट्स और डीमेरिट्स भी देख लेते हैं फटाफट से, तो हमारा ये फॉर्म भी आज फिनिश हो जाएगा। पहला देखिए मेरिट क्या है। इट इज वेरी इजी। इसके मेरिट्स और डीमेरिट्स आप देखेंगे बहुत कुछ दे विल मैच विथ सोल प्रोप्राइटरशिप। सोल प्रोप्राइटरशिप से काफी मैच करेंगे बिकॉज दिस इज ऑल्सो टाइप ऑफ सोल प्रोप्राइटरशिप ओनली, क्योंकि सोल प्रोप्राइटरशिप में भी क्या था, एक ही फैमिली का एक बंदा बिजनेस कर रहा था, यहाँ भी वही हो रहा है, एक ही फैमिली कर रही है लेकिन इसमें एक मेंबर नहीं है, बहुत सारे मेंबर्स हैं, तो इसलिए थोड़ा सा उससे अलग है, लेकिन स्टिल द मेरिट्स एंड डीमेरिट्स आर क्वाइट सिमिलर टू सोल प्रोप्राइटरशिप। फर्स्ट देखिए मेरिट्स। मेरिट्स मीन्स एडवांटेजेस। इजी टू स्टार्ट, जैसे हमने सोल प्रोप्राइटरशिप में देखा था कि इट इज वेरी इजी टू स्टार्ट, जब भी आपको लगे आप इसको स्टार्ट कर सकते हो, कोई लीगल फॉर्मेलिटीज नहीं है, आप अकेले डिसाइड करने वाले हो बिजनेस के, इवन कर्ता जो कर्ता को आप एक सोल प्रोप्राइटर की तरह देख सकते हो कि वो एक सोल प्रोप्राइटर है, वो अकेला सब कुछ डिसीजन ले रहा है, तो वो कभी भी स्टार्ट कर सकता है इजीली। सीक्रेसी, वही पॉइंट हमने उसमें देखा था कि ये अपने बिजनेस की सीक्रेट्स रख सकते हैं अपने पास, क्योंकि इनको किसी से शो नहीं करने, कोई गवर्नमेंट को शो नहीं करने, कोई अकाउंट शो नहीं करने, तो दे कैन कीप ऑल द सीक्रेट्स विद देमसेल्व्स। डायरेक्ट कॉन्टैक्ट विद कस्टमर्स, कस्टमर्स के साथ इनका डायरेक्ट कॉन्टैक्ट है क्योंकि ये डायरेक्टली बिजनेस कर रहे हैं। प्रॉम्प्ट डिसीजन, कर्ता जो है वो सारी डिसीजन अकेला लेता है तो वो बहुत जल्दी ले सकता है, अगेन सोल प्रोप्राइटरशिप जैसा ही है। डायरेक्ट रिलेशनशिप बिटवीन एफर्ट्स एंड कंसिडरेशन, ये भी सोल प्रोप्राइटरशिप में पढ़ा था। डायरेक्ट रिलेशनशिप बिटवीन एफर्ट्स एंड कंसिडरेशन का मतलब कि जैसे ही आप मेहनत करते हो, एफर्ट्स करते हो, आपको उसका कंसिडरेशन, कंसिडरेशन मतलब उसके रिटर्न में आपको उसका फल मिल जाता है, तो इससे आपको मोटिवेशन मिलती है, आप और अच्छा काम करते हो। एडवांटेज ऑफ इनहेरिटेबल क्वालिटी, अब इसको आप अच्छे से पढ़िए, ध्यान से पढ़िए, क्या है इसका मतलब, ये थोड़ा अलग है उससे। एडवांटेज ऑफ इनहेरिटेबल क्वालिटी, द जॉइंट हिंदू फैमिली बिजनेस इज हैंडेड ओवर बाय वन जनरेशन टू अदर एंड द मेंबर्स ऑफ द फैमिली कंटिन्यू टू मेंटेन द ओल्ड आइडल ट्रेडिशन ऑफ द फैमिली, दिस गिव्स द बेनिफिट्स ऑफ द इंस्टॉलेशन टू द बिजनेस। अब ये चीज थोड़ी अलग है, इसमें क्या है कि ये बिजनेस जनरेशन टू जनरेशन चलता रहता है। जैसे आपने कई बार देखा होगा बिजनेस पे लिखा होता है फ्रॉम 1960s या फ्रॉम 20 सालों से चल रहा है, 50 सालों से चल रहा है, तो उससे क्या होता है कि हर जनरेशन, मतलब दादाजी ने किया, फिर उनका बेटा कर रहा है, फिर उनका बेटा कर रहा है, फिर उनका, वो बिजनेस खानदानी बिजनेस जिसको हम बोलते हैं वो चलता रहता है। तो ऐसे बिजनेस की रेपुटेशन मार्केट में बहुत अच्छी होती है, उन्हें लगता है कि ये बहुत सालों से कर रहे हैं, बहुत अच्छा बिजनेस करते हैं, दे आर गुड, दे आर ऑनेस्ट, तो उनकी एक अच्छी रेपुटेशन, अच्छी गुडविल बन जाती है बिजनेस में, जो उनको बहुत हेल्प करती है। ठीक है, तो ये उनकी मेरिट्स हैं। अब डीमेरिट्स क्या है, हर चीज के फायदे होते हैं तो नुकसान भी होते हैं, तो देयर आर सम डीमेरिट्स आल्सो, ये भी आप देखेंगे काफी मैच करेंगे हमारे सोल प्रोप्राइटरशिप से। फर्स्ट है लिमिटेड रिसोर्सेस। जैसे हमारे सोल प्रोप्राइटरशिप में था, एक बंदा था अकेला, तो बिजनेस रिसोर्सेस मतलब अगर तो पैसा चाहिए तो भी लिमिटेड है, यहाँ पे भी फैमिली तो एक ही है, मेंबर कई सारे हैं लेकिन फैमिली तो एक ही है, तो इसीलिए लिमिटेड रिसोर्सेज होते हैं उनके पास। लिमिटेड मैनेजमेंट स्किल, अगेन हो सकता है सब में वो क्वालिटी ना हो, जो हमने सोल प्रोप्राइटरशिप में देखा था कि एक बंदे के अंदर सारी अच्छाइयाँ नहीं होती, हर चीज़ में वो परफेक्ट नहीं होता, तो वही चीज़ यहाँ पे है कि एक फैमिली में सारे बंदे परफेक्ट नहीं हो सकते, तो बिजनेस में कहीं ना कहीं गलती वो कर सकते हैं। अनलिमिटेड लाइबिलिटी किसकी होती है, कर्ता की, तो ये उसके लिए डिसएडवांटेज है। डिसएडवांटेजेस फ्रॉम सेंट्रलाइजेशन ऑफ पावर, अब ये एक पॉइंट अलग है, सेंट्रलाइजेशन ऑफ पावर मतलब सारा पावर एक ही हाथ में आ जाना, किसके हाथ में सारा पावर है यहाँ पे, कर्ता के हाथ में। अब कर्ता के हाथ में, एक बंदे के हाथ में सारा पावर आएगा तो वो उसका मिसयूज भी कर सकता है। लास्ट पॉइंट है लैक ऑफ कॉपरेशन फ्रॉम मेंबर्स, दूसरे मेंबर से अगर अच्छा कॉपरेशन हमें ना मिले तो ये भी एक डिसएडवांटेज हो सकता है। हो सकता है फादर की डेथ के बाद ए बी सी तीनों बिजनेस ए और बी करना चाहते हैं लेकिन सी से सपोर्ट नहीं मिल रहा है, वो चाहता है कि मुझे डिविजन करके मुझे मेरा पैसा वापस करो, तो वहां पे डिस्प्यूट हो सकता है। तो मेंबर एक अगर मेंबर्स के बीच में, क्योंकि आजकल लोग कम बिजनेस में प्रेफर करते हैं
या बच्चे आजकल पढ़ लेते हैं तो दे डोंट वांट टू गेट इनटू द फैमिली बिजनेस, दे वांट टू डू समथिंग डिफरेंट, तो इसीलिए वहां पे डिस्प्यूट हो सकता है, कॉपरेशन नहीं अगर होगा मेंबर्स में तो बिजनेस को बंद करना पड़ सकता है, तो दिस इज अगेन अ डिसएडवांटेज। तो आई होप यू अंडरस्टूड, इट इज अ वेरी स्मॉल टॉपिक। एक आप देखिए एक ही वीडियो में हमने फिनिश कर लिया है इसको, तो ज्वाइंट इन द फैमिली बिजनेस इसका मीनिंग आपने देख लिया, मेन जो आपके टर्म्स थे इसमें आपने, इसके फीचर्स बहुत इजी हैं, मेरिट डीमेरिट्स वेरी इजी बिकॉज इट इज वेरी सिमिलर टू सोल प्रैक्टिशनर। तो इसमें आपको मेन चीजें बस यही याद रखनी है कि ये हिंदू लॉज को गवर्न करता है, ओनली इंडिया में पाया जाता है ये वाला फॉर्म, इसमें करता होता है मेन जो हेड ऑफ द फैमिली वही बिजनेस चलाता है, वही सारे डिसीजंस लेता है और उसकी लाइबिलिटी अनलिमिटेड होती है, बाकी की लिमिटेड होती है। ये थोड़े से डिफरेंट पॉइंट्स हैं जो आपको इसमें याद रखने हैं। सो आई होप यू अंडरस्टूड इट, जस्ट गो थ्रू द चैप्टर वंस अगेन एंड इफ एनी डाउट यू कैन आस्क मी। ओके, सो टेक केयर।